ये क्या कह रहा है भाई। अस्सलाम वालेकुम डियर्स, आज की वीडियो POF-4 9mm पिस्तौल के बारे में है। तो चलिए करते हैं। स्टार्ट करने से पहले चंद बातें नजर कर लें। वो ये कि अंडर 18 एज असलहा का शौक बिल्कुल ना करें, अपनी एजुकेशन पर फोकस करें। असलहा लाइसेंस के बगैर कभी इस्तेमाल ना करें, और ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पसेस के लिए है। डियर व्यूज़, वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आपसे इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन मिस ना हो जाए। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है, शुक्रिया भाई। तो डियर व्यूज़, ये है POF-4 9mm पिस्तौल। इसकी टोटल वेट तकरीबन 2 kg तक होता है, जिसकी टोटल लेंथ 340 mm है, और इसकी बैरल की लेंथ 115 mm है। इसके साथ 2 मैगज़ीन होती है, 30 राउंड्स की मैगज़ीन। POF की अपनी डिज़ाइन करदा मैगज़ीन बॉक्स में अवेलेबल होती है। इस पिस्तौल की POF की डिज़ाइन शुदा के बॉक्स में 2 मैगज़ीन के साथ होती है। इसकी फिनिशिंग और क्वालिटी बहुत उम्दा होती है। अपने सिक्योरिटी गार्ड के लिए बहुत ज़बरदस्त और बेहतरीन हथियार है। ये सेमी ऑटोमेटिक पिस्तौल है। इसकी रेट ऑफ फायर अगर चेक किया जाए तो ये 900 RPM है, मतलब 900 राउंड पर मिनट होती है। और इसकी मैगज़ीन में 30 राउंड्स आती है। मतलब वेलोसिटी चेक किया जाए तो ये भी 375 मीटर पर सेकंड होती है इसकी। इस पिस्तौल के साथ जो बट स्टॉक होती है ये एडजस्टेबल है, और इसकी ख़ास क्वालिटी ये है कि बट स्टॉक के अगर एक्यूरेसी होती है, बट स्टॉक के बगैर भी यूज़ होती है, लेकिन वो फिर ऐसा है कि एक्यूरेसी में थोड़ा प्रॉब्लम आती है। इसकी तकरीबन प्राइस होती है जो आम सिविलियन के लिए अवेलेबल है, ये तकरीबन 150 लाख तकरीबन इसकी होती है प्राइस। तो डियर व्यूज़, ये थी POF 9mm पिस्तौल की रिव्यू। अगर वीडियो को पसंद आई तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, अल्लाह निगहबान।